और बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज 6 तारिख पर्यंत घन कुहुड़ी एसबू जिला को वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग। एपटे भूकंप झटका सेपटे आर सप्ताह होईपारे बात्या बंगोपसागर पुणी एक लघुचाप जानिबा डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतो। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर এই चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाते तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखतांतो। तबे राज्य रे एबे रातिर तापमात्रा वृद्धि पाउथरो शीत प्रकोप ह्रास पाइछे तबे अत्यधिक कुहुड़ी पई जनजीवन प्रभावित होउछि। आज जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर और पुरी रे घन कुहुड़ी हेबा नै येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग। सेपरि कटक नयगढ़ बालेश्वर आदि जिलार विभिन्न स्थान में हल्कारु मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा जाई पारे बोली सूचना दिया जाइछे। राज्य में आहुरी 5 दिन अर्थात 6 तारिख पर्यंत एभली कुहुड़ी देखादेव बोली आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जाइछे। तेबे आसंता काली केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर बालेश्वर भद्रक पुरी खोर्धा कटक बुधवार केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर बालेश्वर भद्रक जाजपुर कटक पुरी मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ और खोर्धा जिलार विभिन्न स्थान में कुहुड़ी हेब बोली पूर्वानुमान कर 4 ରୁ 5 दिन पर पुणी रातिर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री ह्रास पाइबा नहीं आकलन कर सकाळु सकाळु थरिला भारत। यही सब अंचल में बड़ धरणर भूकंप झटका भारतर विभिन्न राज्य और केन्द्रशासित प्रदेश गुड़िक लगातार भूकंप घटना रिपोर्ट होता बेले आज सकाळु सकाळु जम्मू काश्मीर में भूकंपर तीव्र झटका अनुभूत होइछे। काश्मीर भाली में झटका अनुभूत होगा सहित लोक मैंने भयभीत हो घर बाहर को आसी। प्राप्त सूचना अनुसार 2 फेब्रुआरी 2024 तारिख सकाळ 5:35 भूकंप घटी सेपटे आसंता सप्ताह बात्या बंगोपसागर घूर्णिबलय नेब बात्यार रूप यही तारिख में छुईब ओडिशा पश्चिमबंग उपकूल। तेबे यही मासरे पुणी बात्या होबार आशंका बढ़ी। मीडिया रिपोर्ट अनुसार यह खबर मिली जे मासर द्वितीय सप्ताह सुधा तमिलनाडु उपकूल बंगोपसागर में सृष्टि हो पारे घूर्णिबलय। यह घूर्णिबलय बात्यार रूप नहीं पारे। पाणीपाग विशेषज्ञ मान मतरे 12 तारिख बेलू तमिलनाडु निकट दक्षिण बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हो पारे। यह घनीभूत हो 13 ରୁ 14 तारिख मध्य बात्यार परिणत हो पारे। तेज सबुठ बड़ कथा यही बात्या ओडिशा पश्चिमबंग उपकूल को छुईबार संभावना रही। आज आम आपण मानक यही बात्या सहित जड़ित किसी गुरुत्वपूर्ण कथा विषय कहवाक जाऊँ। तेज ताहले आसतु जानिबा एही विषय आसुथिबा बात्यार आकलन विश्वर केतेक प्रमुख विशेषज्ञ माने करिसेंते। एही बात्या केवल ओडिशा और पश्चिमबंग नुहे बिहार और झारखंड को मध्य छुई पारे। या सहित मे 9 तारिख आड़क अंडमान निकट में आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि बोली आकलन कर घूर्णिबलय घनीभूत हो म्यांमार आड़क गति कर कहुई। आगामी सप्ताह सृष्टि होगा जाउथिबा एही 2 घूर्णिबलय किभली रूप नेब और यार प्रभाव ओडिशा पर किपर रहिबो ताहा विषय विशेषज्ञ माने वर्तमान पर्यंत आकलन करि पारि नाहांती।